आप जब जिम जाते हो अपना ईयरबड जरूर लेके जाना, क्योंकि जिम में कुछ ऐसा गाना बजता है। इस गाने की बात कर रहा था मैं। इस गाने से आपका जो सेट है वो बहुत लो फील होता है। आप जो सेट मारने जाते हो वो ठीक से लगता नहीं आता, डिमोटिवेट फील होता है। आप अपना ईयरबड पहनो और अपना पसंदीदा जो मोटिवेशन गाना है उसको सुनो। एंड आप जब नोटिस करोगे आप 10 रैप लगा सकते थे, वो कम से कम लगेगा 13 से 15 रैप आपको लगेगा इस ईयरबड को पहन के।